का L5 का स्पेस, ये डिस्क स्पेस है। ये देखिए, ये कनाल एरिया है जो कि इसमें पूरा ये आ चुका है, ब्लैक हो चुका है और पूरा कनाल एरिया में जा चुका है, जिसके में 2.8 इनका कनाल का स्पेस रह गया। Few moments later. सर मुझे पहले से बहुत आराम है चलने में, और पहले तो 1 सेकंड के लिए भी खड़ा नहीं रहा जा था जी, बिल्कुल पड़ जा बैठे बैठे।